कुत्तों के नाचने से शेर अपनी ग्राउंड नहीं छोड़ता सरकार। लेट देम डांस, दैट्स व्हाट दे डू। एक धाड़ता है और बड़ी एक्यूरेट धाड़ होती है उसकी, टू साइलेंट द एंटायर टेरेन। एक शेर 100 कुत्तों से नहीं लड़ सकता, एक शेर शायद 10 कुत्तों से भी नहीं लड़ सकता। शेर सिर्फ अपने इमेज से लड़ता है पब्लिक के साथ। भौंकने चाहे 100 भी आ जाए, he just has to learn the art of being a lion। तो शेर बनना एक फन है पूरा। शेर का मतलब ताकत नहीं है, शेर का मतलब साइज नहीं है, शेर का मतलब स्पीड नहीं है, शेर का मतलब ब्रेन्स नहीं है, शेर का मतलब शेर है बस। दैट्स इट।